आप जानते हैं भारत में पहले कुछ इस तरह लंबी नाक वाले ट्रक और बस चलती थी, लेकिन अब आज के टाइम पर कुछ ऐसे ट्रक बनाए जा रहे हैं जो आगे से बिल्कुल फ्लैट होते हैं। यहाँ तक कि भारत में जो बसें चलती है वो भी बिना नाक वाली बनी होती है। आखिर आज के टाइम पर लंबी नाक वाले ट्रक क्यों नहीं चलते, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आज के टाइम पर इतने लंबे लंबे ट्रक आते हैं जिनका एक टायर हवा में उठा दे तो भी ये बैलेंस बना लेगा। ये जो बस और ट्रक आगे से बिल्कुल प्लेन होते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा खतरा ड्राइवर को होता है, क्योंकि जब भी इनकी टक्कर होती है तो ड्राइवर का केबिन आगे होने के कारण सबसे पहले टकराता है। और तो और पीछे से भी यह सुरक्षित नहीं होते, लेकिन फिर भी कंपनी इस तरह के ट्रक क्यों बनाती है? दोस्तों, भारत में ट्रक को 18 मीटर से लंबा नहीं बना सकते, इसलिए इसके आगे नाक लगा दे तो पीछे सामान रखने की जगह कम पड़ जाएगी।